डॉक्टर लामा आयुर्वेदा में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, मौसम में बदलाव आया है। ये बदलता हुआ सर्दी का मौसम अपने साथ खांसी, जुकाम जैसी समस्याओं को लेकर आया है। सर्दी के मौसम में प्रोटीन और वसायुक्त भोजन का प्रयोग करना चाहिए। अगर आप भी सर्दी और खांसी जैसी समस्याओं से जूझ रहे हैं, तो सौंठ, पीपल और काली मिर्च, जिसको आयुर्वेद में त्रिकुटा कहा जाता है, का शहद के साथ सुबह और शाम प्रयोग करें। इससे आपको राहत मिलेगी। ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।